आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके Realme फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा है, Realme फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे ठीक करें। तो इसके लिए आप अपने Realme फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग में नीचे आइए, नीचे ये साउंड एंड वाइब्रेशन आएगा, इस पर क्लिक करिए। साउंड एंड वाइब्रेशन में ये साउंड मोड पे क्लिक करिए। साइलेंट या फिर वाइब्रेट सेलेक्ट है तो ये रिंगिंग पे क्लिक करिए। और नीचे ही अगर आपका वॉल्यूम म्यूट है, मीडिया रिंगटोन या फिर कोई भी वॉल्यूम म्यूट है तो ये वॉल्यूम आगे करके फुल करिए। तो एक बार ये वॉल्यूम ज़रूर चेक करिए, अगर यहाँ से कम है तो इसे फुल करिए। और अब बैक आइए। बैक आने पर अब फ़ोन की सेटिंग में नीचे आइए, नीचे अबाउट डिवाइस पे क्लिक करिए, ऊपर ये Realme UI पे क्लिक करिए। चेकिंग फॉर अपडेट आएगा, चेक करिए, अगर आपके फ़ोन में कोई अपडेट आया है तो फ़ोन को अपडेट करिए। कोई अपडेट नहीं आया है तो बैक आइए। बैक आने पर अब चेक करिए आपके फ़ोन में साउंड आ रहा है, बट अगर फिर भी नहीं आएगा तो सेटिंग में नीचे आइए, एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करिए और नीचे आइए बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करिए। रीसेट फ़ोन पे क्लिक करिए और ये रीसेट ऑल सेटिंग्स आएगा तो ये रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करिए। उसके बाद फ़ोन का लॉक पासवर्ड एंटर करिए और नीचे रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करिए। तो ये करने से कोई डेटा डिलीट रीसेट नहीं होता है, बस फ़ोन की सेटिंग्स रीसेट होती है। तो इस पे क्लिक करेंगे तब आपका फ़ोन एक बार रीबूट होगा, बंद होकर ऑन होगा। तो ये सेटिंग्स रीसेट करिए इस तरीके से, उसके बाद अपने फ़ोन को बंद करके चालू करिए। और अब चेक करिए आपके फ़ोन में Realme फ़ोन में साउंड आ रहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।